हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे सितोपलादी चूर्ण के फायदे और नुकसान के बारे में। सितोपलादी चूर्ण का सेवन अस्थमा के मरीजों के लिए काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। इसका सेवन सूजन और बलगम जैसी समस्याओं को कम करने में मदद करता है। सर्दी खांसी की शिकायत होने पर सितोपलादी चूर्ण का सेवन काफ़ी फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि सितोपलादी चूर्ण में एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं जो सर्दी खांसी जैसी वायरल इन्फेक्शन को कम करने में मदद करता है। गले में खराश होने की शिकायत पर सितोपलादी चूर्ण का सेवन लाभकारी माना गया है। सितोपलादी चूर्ण का सेवन पेट के लिए काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। जो लोग अक्सर बीमार होते हैं उनके रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर होती है, लेकिन अगर आप सितोपलादी चूर्ण का सेवन करते हैं तो इससे रोग क्षमता मजबूत होती है, जिससे आप बार बार किसी भी बीमारी की चपेट में नहीं आते। दोस्तों, अब जानते हैं सितोपलादी चूर्ण के नुकसान के बारे में। गर्भवती महिलाओं को सितोपलादी चूर्ण का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसके सेवन से स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ सकता है। डायबिटीज़ के मरीजों को इस चूर्ण का सेवन अधिक मात्रा में नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे सेवन से शुगर लेवल बढ़ सकता है। चूर्ण का अधिक मात्रा में सेवन करने से गैस, एसिडिटी की समस्या हो सकती है। दोस्तों, इस चूर्ण को आप ऑनलाइन और ऑफलाइन कहीं से भी खरीद सकते हैं। मैं आपको बताता हूँ ये आपको कितने रुपए में अवेलेबल हो जाएगा। ये 60 ग्राम का पैक 134 रुपये में मार्केट में आपको कहीं भी मिल जाएगा। चलिए मैं आपको बताता हूँ इसको सेवन कैसे करना है। इसका सेवन 1 ग्राम से 6 ग्राम तक शहद में मिलाकर लेना होता है। यह दवा बच्चों और वयस्कों किसी को भी दी जा सकती है।